ये बहुत चिंता की बात है क्योंकि वेल्स अब जानबूझकर शिप्स को डुबा रही है और बस इतना ही नहीं, ये एक दूसरे को सिखा भी रही है ये कारनामा करने के लिए। और ये पागलपंती सबसे ज्यादा किलर वेल्स में देखा जा रहा है, जिन्होंने पिछले ही साल पोर्तुगल और स्पेन में जानबूझकर 3 बोट्स को डुबा दी थी। रिसर्चर्स का कहना है कि ये कारनामा करने के पीछे रीजन ये हो सकता है कि वेल्स का कभी बोट से टक्कर हो गया होगा और इसलिए वो गुस्से में आकर दूसरे वेल्स को भी सिखा रही है बोट्स को हिट करके डुबाने के लिए। बट बोट्स को डुबाने के पीछे वेल्स का एग्जैक्ट रीजन क्या है, ये अभी भी अननोन है।